कितना भी अच्छा गेम लॉन्च हो जाए बट अभी पीसी बिल्ड मत करना, क्योंकि इसमें तुम्हारा ही कटने वाला है, फिर बाद में रोते रहना। ये देखो, ये 10,000 का पीसी 14,000 में और ये 30,000 वाला 36,000 में। बट ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि रैम, एसएसडी और इंटेल सीपीयू के प्राइस अप्रोक्सीमेटली 20% से ऊपर हो चुके हैं और लोगों का कहना है ये प्राइस आगे भी बढ़ेंगे। कम होना तो भूल जाओ, 1 साल तक। लोगों का कटने से पहले तो मेरा कट चुका है, क्योंकि मैं तो खुद दिवाली का वेट कर रहा था कि प्राइस कम होंगे और मैं एक रैम लूंगा अपने पीसी के लिए। बट यहाँ पर तो कुछ उल्टा ही हो चुका है। अब और बोलूंगा तो रो पड़ूंगा, इसलिए सोने जा रहा हूँ। सब्सक्राइब करो ताकि मैं अपने आंसू पूछ सकूं और कमेंट करके बताओ तुमने भी वेट किया था प्राइस ड्रॉप का।